अंकल 100 रुपए की चॉकलेट दे दो। ये लो बेटा। ये मेरी चॉकलेट। ये लो अंकल, ये चॉकलेट वापस ले लो और मुझे मेरे पैसे वापस दे दो। ठीक है, लाओ बेटा, ये लो आपके पैसे। अंकल इन पैसों का चारा दे दो। ये लो गौ माता, ये चारा खाओ, अब आपको कूड़ा नहीं खाना पड़ेगा। मेरी प्यारी गौ माता के लिए एक लाइक तो बनता है।